नबी वसल्लम ने फरमाया इंसान अल्लाह ताला के बारे में जैसा गुमान करता है अल्लाह उसको उसके गुमान के मुताबिक अता फरमा देते हैं अगर हम नबी वसल्लम की सीरत को सामने रखें तो नबी वसल्लम ने हर वक़्त अल्लाह ताला से अच्छा गुमान किया है देखिए खंदक का मौका था और खंदक के मौके पे जब साहबा क़राम ने अपने पेटों पे पत्थर बांधे हुए थे साहबा क़राम नबी अलीसम को जाकर बतलाया अल्लाह के रसूल हमारे पेटों पे पत्थर है रसूल सल वसम ने अपना कपड़ा उठा के दिखलाया आपके कपड़े पर दो पत्थर थे आपके पेट पर दो पत्थर बांधे हुए थे इतने बसबा इक्राम आए उन्होंने कहा के रसूल एक पत्थर बड़ा भारी आ गया है वो टूट नहीं रहा एक पत्थर भारी आ गया है वो टूट नहीं रहा नबी आदत वम वहाँ पर गए आपने वो जो पत्थर तोड़ने वाला आला था कुंदाल तो उसको पकड़ा तो नबी आदतम ने ज़ोर से मारा जैसे नबी आदतम ने ज़ोर से मारा आप आपदु असलम ने फरमाया मेरे सहाबा खुश हो जाओ अल्लाह ने शाम के ख़ज़ाने तुम्हें दे दिए अब यहाँ रुक कर अगर हम दुनियावी लिहाज से ये सोचें कि ऐसे लोग जिनके पेटों पर पत्थर बंधे हुए हैं पत्थर पेटों में बंधे हुए हैं खाने को कुछ नहीं है लेकिन अल्लाह पर यकीन और भरोसा कितना है और सोच किस कदर मुसबत है कि फरमा रहे हैं कि शाम के ख़ज़ाने हमें मिल जाएंगे हैं ये ऐसी बात है जैसे हमारे यहाँ हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट के ख़तरे पर है मीशत कमज़ोर हो चुकी है और हम कहें कि किब पूरी दुनिया के, के खजाने हमें मिल जाएंगे तो दुनियावी लिहाज से किसी भी तरह ये मुमकिन नहीं था लेकिन नबी अ सात वसलम के अपने रब पर जो है वो इस कदर पुख्ता यकीन था और इस कदर मुसबत सोच थी कि अल्लाह ताला ने सहाबा इक को शाम के ख़जाने फिर अता भी कर दिए तो मोहतरम भाइयों जैसा हम अपने रब के बारे में सोचेंगे अल्लाह हमको वैसा ही अता करेगा अगर हम सोचते हैं कि हमें हमारा रब अच्छा हमारे साथ अच्छा अच्छा हमें देगा अच्छा हमें सब कुछ मिल जाएगा तो अच्छा ही मिलेगा लेकिन अगर हम ये सोचेंगे अल्लाह ने मुझे दिया ही क्या है मेरे नसीब में है ही क्या कुछ भी नहीं है मेरे नसीब में तो फिर मोहतरम भाइयों जैसा हम सोचेंगे हमारी सोच के मुताबिक ही हमारा रब हमारे साथ गुमान करेगा अब मिसाल के तौर पर एक बंदा है वो खुदकुशी कर लेता है वो खुदकुशी किस लिए करता है वो ये सोच लेता है कि मेरे नसीब में कुछ है ही नहीं खैर मैं मर जाता हूँ अब उसकी सोच ने उसे मरवाया हो सकता है अगले ही लम्हे अल्लाह ताला ने उसके लिए खैर रखी होती थी हो सकता है अगले ही लम्हे अल्लाह ताला ताला ने अपनी मेहरबानी करनी हो।, हो सकता है ऊपर से आर्डर आ गए हों इस पर मेहरबानी या बंदे ने अपनी जान ले ली तो उसने अपनी मनफी सोच की वजह से बेसब्री की वजह से अपनी जान ले ली है इसलिए अगर हम अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में अच्छा गुमान रखेंगे अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में अच्छा सोचेंगे तो अल्लाह ताला भी हमें अच्छा अता करेगा लेकिन अगर अल्लाह ताला की जात के बारे में मनफी सोचा ग़लत सोचा इसमें हम अपना भी नुकसान करेंगे और दूसरा गुना गुना का वबाल भी हमारे सरों पर आएगा इसलिए अलबी साम ने फरमाया हदीस खुदी है बंदा अपने रब के बारे में जैसा सोचता है अल्लाह उसको वैसा ही अता कर देते हैं